तो दोस्तों आज आपको एक बारिश की बूंदों के बारे में पता चलेगा। काफ़ी देर इंतज़ार के बाद बारिश होने ही लग पड़ी थी, तो हमने एक चारपाई बिछाई और उसके ऊपर एक कपड़ा डाल दिया ताकि हम आसमान से गिरने वाली बारिश की बूंदों के बारे में पता लगा सके। तो काफ़ी देर बारिश होती रही और तकरीबन 11 मिनट 19 सेकंड तक बारिश चलती रही। और ये इस बारिश के बाद हमने इस पानी को सबको इकट्ठा कर लिया एक बाल्टी के अंदर और इसको एक कटोरे में डाल लिया। तो अब एक एक बूंद को काउंट करेंगे। हमने कटोरे में पानी बारिश का डाल लिया और एक एक काउंट होते लगा। 5 घंटे और कुछ सेकंड लगे इसको काउंट करने के लिए। तो फाइनल गाइस ये देखें 2,96,000 बारिश की बूंदें गिरी।